भाइयों ये देखो, ये है मेरा दोस्त, आज ही चाइना से तलवारबाजी सीख के आया है। अच्छा ऐसा है क्या? तो फिर जरा ये सेब काट के दिखाओ तो। ये तो कुछ भी नहीं है, ये देखो। अबे ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो आके खोल के निशाना लगाता है। मैं तो अपने आंखें बंद करके निशाना लगा दूंगा। No, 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 no.